नई वीडियो आ चुकी है और अमल बहुत ज़्यादा वीडियो बनती है, इसलिए वो बहुत गंदी बच्ची बनती जा रही है, बहुत खतरनाक बेबी बहुत। और आज अमल के पास बहुत सारी कार्स आई हैं, तो अमल इन कार्स की रेस करवाएगा और आप लोग आपके मेरा नुकसान करवाएगी, क्योंकि भाई साहब मोबाइल के ऊपर कार्स आके बजने वाली हैं। देखते हैं कौन सी कार मोबाइल से बचो भाई। और कैमरा ही निकल गया साहब को पूरा। सोने दो ना 1 मिनट, पूरा वैसे ही नजर आ रहा है। अब सही आ रहा है, नहीं यार अब नहीं आ रहा। और सही नजर। चलो हम साइड आ जाओ, वीडियो स्टार्ट होने वाली है। हम साइड हो जाओ ना, गाड़ी आने लगी है। ये लो साइड हो, साइड में ये मेरी और गाड़ी है। मोबाइल से जाएगी, मोबाइल पे टकराएगी। ओके और इसका मुझे बहुत डर लग रहा है। और इससे लेकिन हमारा असली काम अलग है। मोबाइल तो गिर गया, मोबाइल गिरा, बहुत बुरा गिरा। आगे मेरी कार अफजल की कार, मेरी कार जीती क्योंकि उसने टच किया। अजम की कार हार चुकी है ना नामन। अब हम अगली रेस करेंगे। कैमरा की ना थोड़ी सी सेटिंग करनी है, इस तरह से सही आ रहा है नजर। करने और अब गाइस और पूरी कार होने वाली है, बहुत ज्यादा है, खतरनाक सीन है। अगर बुगाटी काली वाली एक और किधर है? चलो भाई साहब, बुगाटी तो फाड़ के रख देती है, ये तो सबको पता ही है। ओ भैया टकराई, लेकिन दोनों ही ना भाई, ये दोनों घटी हैं। हम किसी और कार की तरफ चलते हैं। तो वाह फरारी, ये होगी हमारी कार। तो हम मैं नीचे रख रहा हूँ इसके लिए, क्योंकि ना ये थोड़ी सी हल्की सी कार है, इसको मुझे काम थोड़ा मुश्किल होगा। और चल अमर अमर साइड आ जा। क्या लगी है। और अमल अभी हमारा क्या रहता है, ये देखिए इसका दरवाजा भी खुलता है, ये इसका है, हम बस में जा सकते हैं। और ये देखिए दरवाजा बंद भी हो सकता है। ओके गुड थिंग, बट हमें कुछ और करना है। बस को तो ले आए हैं, साथ ही स्कूटी है और कैमरा मैं उधर रखता हूँ पहले। लैम्बोर्गिनी साइड हो यार, मैंने तो चालू कर दी। देखो गाइस, ये देखो गाइस, इतनी प्यारी प्यारी, ये देखो खुलती हुई है, ये देखो यहाँ, ये देखो अमल भी दिखा रही है चीजें, वो आप देख लें पहले। ये अमल को बहुत प्यारा लगता है कार। ये देखो, ये भी देखो, ये देखो, ये खुली ना, ये देखो नो, इसे ना खोलो, ये बहुत घटिया कार है। इससे तो इसे तो लास्ट रेस लेते शुरू होएगी, तो जल्दी से हम शुरू करते हैं।